दोस्तों, अगर आपको ये तय करना है कि आपका कंप्यूटर एक बेहतर कंप्यूटर है तो उसका सबसे बढ़िया ऑप्शन ये होता है कि आप खुद का कंप्यूटर खुद ही असेंबल करें। यानी या तो बाजार से सामान लेकर आएँ या फिर ऑनलाइन अपने जो भी आपको सामान पसंद हो उसको मंगाकर अपना पीसी बिल्ड करें। अब पीसी बिल्ड करना एक रोजगार परक विषय भी है। अगर आपको कंप्यूटर असेंबल करना आता है, सीपीयू असेंबल करना आता है, तो आप कहीं भी किसी भी हार्डवेयर शॉप पर जॉब कर सकते हैं या खुद की एक हार्डवेयर शॉप खोल सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि वो कौन सा बेस्ट तरीका है जिससे आप बड़े आसानी से अपने कंप्यूटर को असेंबल कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप में कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आप अपना खुद का पीसी बिल्ड कर पाएंगे। इस वीडियो के नीचे मैं उन आइटम्स के लिंक भी दूंगा जहां से आप ये जो आइटम है परचेज कर सकते हैं, अमेजन से या फ्लिपकार्ट से। मैंने अभी यहां पर जो भी मेरे पीसी के सामान है वो मैंने अमेजन से परचेज किए हैं। आप चाहें तो फ्लिपकार्ट से भी कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूं मैं जो पीसी बिल्ड करने वाला हूं उसमें मैंने क्या क्या चीज परचेज की है और क्या क्या मैं लगाने वाला हूं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो पीसी बिल्ड हम करने वाले हैं उसमें हमने लिया है आसूस का प्राइम मदरबोर्ड और ये जो पूरा सिस्टम है ये 8th जनरेशन में हम असेंबल करेंगे। इसके अलावा हमारे पास है इंटेल का कोर i5 प्रोसेसर और यहाँ पर हमने ली है DDR4 8GB रैम जो कि 3000 mAh की है। इसके बाद हमारे पास है वेस्टर्न डिजिटल की 2 TB की हार्ड डिस्क और यहाँ पर एक हमने DVD राइटर भी लिया है। अब ये सारी चीज़ें अपने कैबिनेट में हम कैसे असेंबल करते हैं ये हम आपको बताते हैं। अब हम इस मदरबोर्ड को सीधे सीधे अपने कैबिनेट में नहीं लगा रहे हैं। हम पहले यहाँ पर इसमें प्रोसेसर लगाएंगे, रैम लगाएंगे और उसके बाद इस बोर्ड को अपने कैबिनेट में इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर आपको बोर्ड के साथ में एक मैनुअल भी मिलेगा, यूज़र गाइड मिलेगा कि कैसे कैसे आपको बोर्ड में जो पावर पिन है वो कैसे लगानी है और आपके रीस्टार्ट की जो पिन है वो कैसे लगानी है, वो आपको सारी जानकारी इसमें मिलेगी। तो इसको संभाल के रख लीजिए। साथ में आपको कैबिनेट के पीछे लगाने वाला जो बोर्ड के पीछे सॉकेट लगता है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके ऊपर से पॉलीथीन हटा लेते हैं और ये पॉलीथीन फिलहाल में हम यहीं पे रखेंगे, इसी के ऊपर बोर्ड रखेंगे और यहीं पे इसको असेंबल करेंगे। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये बीच में आपको एक पिन दिखाई देगी, यहीं पर हमारा प्रोसेसर लगाया जाएगा और ये पिन आप बड़े आसानी से इस तरह से बाहर निकाल सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर ये ओपन हो गया है और ये जो जगह है यहाँ पर आपको लगाना है अपना CPU। ये आपको सीधा कैसे रखना है इसका पता आपको चलेगा। यहाँ पर आप अगर गौर से देखेंगे तो 2 कट होंगे, एक इस साइड में और एक साइड में, और ये कट आपके बोर्ड पर भी दिए गए होंगे। तो बस आपको यहाँ पर ये रख देना है और ज़्यादा जोर वगैरह कुछ भी नहीं लगाना। उसके बाद आपको ये ढक्कन इस तरह से बंद करना है, इस तरह से ये पेज के नीचे ले जाना है और इसको थोड़ा सा जैसे आप प्रेशर करेंगे तो जो ऊपर का जो प्लास्टिक का कवर है वो अपने आप हट जाएगा। इसमें ज़्यादा आपको ताकत लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये यहाँ पर हमारा जो CPU है वो हमने बोर्ड पर लगा दिया है। इसके बाद हम CPU फैन को अपने बोर्ड पर लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 4 होल पहले से दिए गए हैं बोर्ड के पीछे, ये CPU के बराबर में है। इस पर आपको फैन रख देना है इस तरह से और यहाँ से आपको ये पुश करते हुए जो चारों लॉक हैं वो लगा देने हैं। तो आपका जो CPU फैन है वो आपके CPU के ऊपर अच्छे से लग जाएगा। अब CPU फैन की जो केबल है वो आपको यहीं पर बराबर में ये पिन दी गई है, यहाँ पर फिट कर देनी है। अगर ये थोड़ी सी टाइट हो तो आप इसे निकाल के ठीक कर सकते हैं। अब आपको इसके बाद यहाँ पर ये जो 2 स्लॉट दिख रही हैं, ये जो 2 स्लॉट हैं ये दोनों रैम के लिए हैं और यहाँ पर हम इसमें लगाने वाले हैं DDR4 8GB रैम। तो यहाँ पे ये जो साइड वाले सॉकेट होते हैं ये खुल जाते हैं। आपको अपना रैम लेनी है और यहाँ आप देखेंगे ये रैम के बीच में एक कट दिया गया है। ये कट आपके इस स्लॉट में भी दिया गया होता है। तो आपको बहुत आसानी से ये जो रैम है अपने स्लॉट में फिट करनी है और इसी कट से आपको पता चल जाएगा कि रैम आप सीधी लगा रहे हैं या उल्टी लगा रहे हैं। तो यहाँ पर हम किसी भी सॉकेट में इस रैम को फिट कर देते हैं और जो लॉक है उसको बंद कर देते हैं। देखिए थोड़ा सा प्रेस करेंगे, कट की आवाज़ आएगी, तो इसका मतलब ये है रैम अच्छे से लग गई है और आपका लॉक भी फिट हो गया है। अब इस बोर्ड को हमें फिट करना है अपनी कैबिनेट में।
तो हमने यहाँ पर एक आई बॉल का एक सिंपल सा कैबिनेट लिया है जिसके साथ में हमें SMPS भी मिला है। तो मैं इसे भी ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये आई बॉल का SMPS है और ये हमारा पूरा अंदर का सिस्टम है। अब यहाँ पर आपको जब आप कैबिनेट लेकर आएंगे तो आपको इसके साथ में कुछ पेच भी मिलेंगे और ये आपको संभाल के रखने हैं, ये बड़े काम के होते हैं, जगह जगह पर आपको काम में आएंगे कहाँ कहाँ कसने हैं। साथ में आपको पावर कॉर्ड मिलेगी, इसके आगे के जितने भी USB के और पावर बटन के और रीसेट बटन के जितने वायर हैं आपको यहाँ पर मिलेंगे, ये आपको साइड में रखने हैं। SMPS के वायर इसके अंदर लगे हुए हैं, ये भी आपको रखने हैं। अब हम इसके अंदर काम करते हैं। तो सबसे पहले ये जो सॉकेट है ये आपको अपने कैबिनेट में फिट करना है जो आपके मदरबोर्ड के साथ आया होगा। बहुत सारे लोग जल्दबाजी में क्या करते हैं कि ये सॉकेट फिट नहीं करते हैं और पूरा बोर्ड कस जाता है, उसके बाद ध्यान आता है कि ये तो रह ही गया, तो दोबारा इसे खोलना पड़ता है, उसके बाद लगाना पड़ता है। तो सबसे पहले हम इसे ही लगा लेते हैं। इसके अंदर हम यहाँ से इसको डालेंगे और यहाँ पे इसका जो साइज़ है वो यूनिवर्सल होता है, हर मदरबोर्ड के साथ में आपकी कोई भी सॉकेट आएगा वो बड़े आराम से इसमें फिट हो जाता है। तो इसको थोड़ा सा अगर आप प्रेस करेंगे तो एक इसमें भी एक कट की आवाज़ आती है और ये यहाँ पे फिट हो जाएगा। बस इसको आप सीधा कर लीजिए। अब आपको इसके अंदर अपना मदरबोर्ड फिट करना है, तो आपको ऐसे अपना मदरबोर्ड लगाना है और ये जो सॉकेट है इन पर आपके बोर्ड की सारी पिन जो है बड़े आराम से आ जाएंगी। देखिए कुछ इस तरह से। तो ये सारी पिन आपके बोर्ड पर फिट हो गई हैं। अब एक एक करके इसके अंदर के जो पेच हैं वो कस लेते हैं। तो यहाँ पर एक कुछ इस तरह का एक आप पेचकस ले लीजिए और ये कंप्यूटर पेचकस आपके हार्डवेयर की शॉप पे भी मिलते हैं, तो उसे आप बड़े आसानी से सारे पेच कस सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने बोर्ड कस दिया है और अभी इसमें पावर के और जो आपकी आगे जो कैबिनेट के कनेक्शन है वो अभी इस बोर्ड में करने वाले हैं। हार्ड डिस्क वगैरह जो है हम बाद में लगाएंगे। तो यहाँ पर अब इसे रख लेते हैं और आपको यहाँ पर नीचे ये कुछ पिन यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। ये जो है ये आपके फ्रंट पैनल का जो पिन है, जो वायर हैं वो यहाँ पर लगाए जाएंगे। आप देखेंगे यहाँ पर F पैनल लिखा हुआ है और F पैनल के बराबर में आपको यहाँ पर कुछ LED के आइकन भी दिख रहे होंगे। यहाँ पर HDD प्लस और माइनस लिखा है, LED लिखा है, रीसेट का बटन लिखा हुआ है और ये जो पिन है आपकी स्पीकर की है। तो ये सारी चीज़ यहीं पर कनेक्ट की जाएंगी। तो जो आगे आपके ये वाले वायर हैं जो अभी यहाँ पर हमें बिखरे हुए ये दिख रहे हैं, इन वायर्स को हम इनमें कनेक्ट करेंगे। तो आप देखेंगे इन वायर्स पर भी लिखा हुआ है HDD प्लस माइनस, तो यही हमें आगे यहाँ पर लगाने हैं। और ये जो आपको USB के जो वायर दिख रहे हैं ये यहाँ पर पीछे की तरफ लगाए जाएंगे। ये जो पिन आपको यहाँ पर दिख रही हैं। तो अभी हमारे पास फ्रंट पैनल के ये दो पिन हैं, एक है ऑडियो का जिसमें आप आगे ऑडियो जैक लगाते हैं और दूसरा USB का। तो जो ऑडियो जैक वाली पिन होती है उसमें आप देखेंगे कि एक पिन ब्लॉक है और इसी तरह से USB वाली में भी एक पिन ब्लॉक है। अब यही पिन आपको सेम नीचे बोर्ड में लगानी है। तो यहाँ पर अगर आप गौर से देखेंगे तो ये सबसे लास्ट वाली जो पिन है ये वाली, तो इस पिन में एक पिन गायब है और आपको इसी में ये जो ऑडियो जैक है वो लगाना है। तो सीधा करके हम इसे यहाँ पे फिट कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पे फिट हो गई और ये जो USB वाली पोर्ट है इसको हम इसमें लगा देते हैं, इसके बराबर वाले में। तो अब देखिए हमने USB और ऑडियो की दोनों पिन इसमें इंसर्ट कर दी हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे हर वायर पर अलग अलग नाम लिखा है। ये HDD LED है और ये रीस्टार्ट का बटन है जो आगे कनेक्ट होता है, ये दोनों वही तार हैं। अब यहाँ पर भी आप देखेंगे ये जो फ्रंट पैनल के तार हैं इन पर भी आपको वो लिखा हुआ है और गौर से आपको देखना पड़ेगा। अगर मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पर सारे पैनल्स के नाम लिखे हुए हैं कि कहाँ पे आपको HDD लगानी है। अब ये जो पैनल आपको दिख रहे हैं सामने, जो नीचे है हार्ड डिस्क का है, उसके ऊपर पावर का है, उसके बराबर में रीस्टार्ट की LED का बटन है और ऊपर आपकी जो पावर की LED है उसका बटन है। तो यहीं पर इसी तरह से आपको ये कनेक्ट करने हैं। अब यहाँ पर ये काफ़ी सारे वायर हो गए। अब ये आपको किसी भी एक लोहे की केबल से या ये इसके साथ में एक तार आएगा लोहे का, इससे आप यहाँ पर इसको अच्छे से बांध दीजिए ताकि आपको आगे डिस्टर्ब ना करे। ये साइड में हो गया। इसके बाद में हम SMPS के तार लेते हैं और इनका कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर आप नीचे देखेंगे गौर से, ये वाली जो पिन है ये है बोर्ड को पूरा सप्लाई देने के लिए अलग अलग कंपोनेंट्स को। तो यहाँ पर आप इसे एक बार लगा दीजिए। ये पिन का सॉकेट है और यहाँ पर ये अच्छे से फिट हो जाएगी। इसके बाद में ये जो पिन है इसमें केवल 4 वायर हैं। ये पिन है आपके CPU को सप्लाई देने के लिए। तो यहाँ पे ये इसका सॉकेट यहाँ पे दिया गया होता है और आप इसे भी बड़े आसानी से यहाँ पे पिन कर सकते हैं।
ये देखिए, तो इस तरह से यहाँ पर जो सप्लाई के सारे कनेक्शन हैं वो हो गए हैं। अब बस इसमें हमें हार्ड डिस्क और डीवीडी रोम फिट करनी है, आपका सिस्टम चालू। यहाँ पर आपको हार्ड डिस्क लेनी है और यहाँ पर इसके लिए एक सॉकेट बना हुआ है, बस आपको उसमें सिंपल इसको फंसा देना है। और आपके बोर्ड में यहाँ पर सीधा करो, और आपके बोर्ड में यहाँ पर देखिए नीचे पिन दी गई होती है। अगर मैं आपको थोड़ा सा नीचे करके दिखाऊं तो ये जो पिन है इसी में आपकी हार्ड डिस्क और डीवीडी रोम लगना है। तो बस आपको ये यहाँ पर फिट कर देनी है और ये अपने आप लॉक हो जाएगी। देखिए कुछ इस तरह से। इसके बाद में आपको पावर केबल लेनी है और ये भी यहाँ पर अटैच कर देनी है। थोड़ा सा आपको हल्के से दबाव बनाना है और जो आपकी हार्ड डिस्क है वो आपकी एसएमपीएस के साथ में अटैच हो जाएगी। तो ये जो आपके बचे हुए केबल हैं, आप इनको एक वायर ले लीजिए और एक जगह पर बांध दीजिए ताकि ये आपके फैन वैन में अटके नहीं। तो मैं इनको बांध देता हूँ अच्छे से। अब इस फैन के कनेक्शन को और बोर्ड में लगा लेते हैं। यहाँ पर आपको आपके एचडी के साथ में एक वायर और मिलेगा एक्स्ट्रा। पहले ये हार्ड डिस्क में लगाया जाता था पुरानी वाली में, अब इससे फ़ैन अटैच हो जाएगा। आप तो सिंपली इसको प्रेस करना है और आपका जो फ़ैन है वो इस सप्लाई के साथ में अटैच हो जाएगा। और पीछे के ये 2 बोल्ट हैं, इनको आसानी से हम यहाँ पे कस देंगे। आपका सिस्टम